हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक न्यू वीडियो। का टॉपिक है रिंगटोन चेंज कैसे करें। आप यहाँ देख सकते हैं रिंगटोन है और उसे चेंज कैसे करते हैं वो बताऊंगी इसमें। और फ्रेंड्स मेरे पास है वीवो का, सॉरी फ्रेंड्स मेरे पास है रियलमी का फ़ोन है। फ्रेंड्स अगर मेरे चैनल में पहले बार थे प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर, चैनल को सब्सक्राइब करो। फ्रेंड्स यही शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको सेटिंग को ओपन करना है और इसके बाद आप इस प्रकार से इंटरफेस आएगा आपका। और उसके बाद आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करना है और आपको इधर दिखेगा रिंगटोन, आप उस पर क्लिक करें। यहाँ से रिंगटोन सेट कर सकते हैं। मैं आपको सारे बजा के दिखा देती हूँ। और फ्रेंड्स इनमें से मुझे चाइल्डहुड ज़्यादा पसंद आए। यहाँ से बैक करेंगे और आपका सेट हो चुका है। इसी प्रकार से आप अपने फ़ोन में रिंगटोन चेंज कर सकते हैं। और फ्रेंड्स प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर, चैनल को सब्सक्राइब करो। फ्रेंड्स तब तक के लिए नमस्कार।